सक्सेस मंत्रा, वी शेप फ्यूचर। Hello everyone, welcome you all in today's The Hindu news analysis. So prior to getting the details, let's have a sneak peek what is important for us in today's The Hindu. तो आज के द हिंदू में सबसे पहला टॉपिक है रिमोट ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। वो जो होता है ना टी करने वाला, जिसपे बीच में डिबेट चला था कि भाई वोट देते किसी को चला जाता है इन्हीं को, तो वो प्रॉब्लम है ना। ईवीएम रेडी टू हेल्प माइग्रेंट्स वोट आउटसाइड स्टेट्स। देखेंगे इलेक्शन कमीशन का क्या नया दिमाग है इसमें, तो इसको थोड़ा सा डिटेलिंग करने का ट्राई करेंगे हम। सेकंड टॉपिक है हमारा फार्मा फर्म फेसेस इंक्वायरी ओवर किलर कप सिरप। अच्छा, ये दूसरी बार हो रहा है इंसिडेंट, 2-3 महीने पहले भी हुआ था ग्वेना में, जहां पर एक दिल्ली बेस्ड एक था कप सिरप कंपनी, और इस बार नोएडा बेस्ड कंपनी है। तो देखेंगे, अच्छा क्लेम किया जा रहा है अभी तक कि नोएडा बेस्ड कंपनी, और कजाकिस्तान में ये हुए 18 बच्चों की शायद डेथ हुई है इसमें। लेवरेज वॉइस टेक्नोलॉजी टू कॉम्बैट द साइबर फ्रॉड। ये साइबर फ्रॉड है, और इस टॉपिक को हम देखेंगे अच्छे से लिंक करके, क्योंकि पहले भी हम लोगों ने रिलेटेड टू द साइबर फ्रॉड एक टर्म पढ़ा था, फेकिंग। ठीक है, फेकिंग टेक्नोलॉजी पढ़ा था, उस पर भी ध्यान देंगे एक बार, और वाइंड अप करेंगे साथ साथ, दोनों को एक साथ लिंक करके चलेंगे। और डिस्पाइट सफल अब्रॉड फ्लाइट टेक्स ऑफ BCAS फाइल्स प्लेंट अगेंस्ट द अक्यूज्ड पैसेंजर्स। देखो इसमें क्या हो रहा है आजकल, ये बहुत ज्यादा चल रहा है कि ये इंडिगो के फ्लाइट्स में ये चीज देखा जा रहा है मोस्टली बहुत सारे फ्लाइट्स में होता है ये। इंडिगो अभी हाइप हो रहा है, ज्यादा कुछ नहीं है। तो फ्लाइट्स में क्या हो रहा है कि बदतमीजी की जा रही है एयर होस्टेस के साथ, जो कि नहीं करना चाहिए। वो उनको लोग एज अ सर्वेंट ट्रीट करने लगते हैं। तो शी इज नॉट योर सर्वेंट, शी इज एट हर जॉब, सो रेस्पेक्ट हर जॉब, राइट। तो और शी इज नॉट योर अटेंडेंट एट ऑल, वो वहां पर जॉब कर रही है, तो आपको उस हिसाब से उनको रेस्पेक्ट करना चाहिए। तो ये प्रॉब्लम चल रहा है, तो उसको देखेंगे कि क्या क्या सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चंस इसमें आ सकते हैं। तो इस पूरे एस्पेक्ट में आप ये देखना कि सीए और लीगल के टॉपिक्स कौन कौन से हैं। तो ये फार्मा वाला आपको जनरल जाएगा, साइबर फ्रॉड सीए प्लस लीगल का टॉपिक, और बड़ा अच्छा टॉपिक बन सकता है क्योंकि यहां पर साइबर फ्रॉड के बारे में बातें हो रही है। रिमोट ईवीएम रेडी टू हेल्प माइग्रेंट्स वोट्स आउटसाइड स्टेट्स, आप इसको भी थोड़ा बहुत ले सकते हो। ये इलेक्शन कमीशन जंप कर सकता है सीए प्लस लीगल में, राइट। तो अभी के लिए इतना ही, चलिए अब आगे बढ़ते हैं एक डिटेल्ड एनालिसिस के तरफ। तो रिमोट ईवीएम टू हेल्प माइग्रेंट वोट आउटसाइड द स्टेट इलेक्शन कमीशन, तो ये एक छोटा सा कट है फ्रॉम द हिंदू ओनली, तो इसको देख लेना। देखते हैं अभी क्या क्या है इसमें। देखो अगर इन जनरल बात की जाए तो इस पूरे आर्टिकल में एक बात कही गई है कि माइग्रेंट वर्कर्स को ध्यान में रखते हुए रिमोट ईवीएम का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करने की बात कही गई, जिसमें इन्होंने कहा कि जितनी भी ऑपोजिशन के पार्टीज हैं या पॉलिटिकल पार्टीज हैं, नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज, वो सब आए, उन्हें 31 जनवरी तक का टाइम दिया गया। ये याद रखना, 31 जैन का टाइम दिया गया, और कहा गया कि आप 31 जनवरी तक जितने भी आपके इफ्स एंड बट्स हैं उनको सॉर्ट आउट करिए इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड। और हम माइग्रेंट वर्कर्स को इसमें एड ऑन करेंगे, क्योंकि जो वोटिंग परसेंटेज है इंडिया का वो बहुत कम है, 67.4% था 2019 में। 24 में देखते हैं कितना होता है। तो इसी चीज को ये लोग करने के लिए कि 2024 में इलेक्शन है, अभी 23 आ रहा है, तो 23 में वो पूरा काम करेंगे ताकि 24 में इंप्लीमेंट कर पाए उसी चीज को। तो आपके माइंड में क्वेश्चन आंसर माइग्रेंट वर्कर क्यों? देखो बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर होते हैं, जैसे यूपी के हैं, बिहार के हैं, पंजाब के हैं, दिल्ली के हैं, या कहीं के भी हैं। वो दूसरी स्टेट्स में जाते हैं काम करने के लिए। वोटिंग एक दिन के लिए लोग, तो भाई साहब क्या जाए एक दिन के लिए, कौन जीते कौन हारे इंटरेस्ट ही नहीं है। 10% तो लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस बिना पे वोटिंग करने से मना कर दिया कि भाई हमें पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, सो व्हाई शैल वी डू वोटिंग, राइट। बट राइट टू वोट इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। आप लोग भी करिए वोट, और लोगों को वो भी करिए कि आप जाइए वोट देने, ना। तो चलिए देखते हैं इलेक्शन कमीशन ये किया। ये पूरी कहानी मैंने आपको बता दी, जनरल इलेक्शन वाली भी कहानी बता दी इसी साथ साथ, तो मेहनत कम हो गया ना। अब आर्टिकल पढ़ना, देखना कितने अच्छे से समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसका इशू ऑफ माइग्रेंट वोटर का एक कॉन्सेप्ट इसमें है जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इशू ऑफ माइग्रेंट वोटर्स, जो अभी मैंने बताया आपको कि इंडिया का जो एक टारगेट है वन नेशन वन वोटर आईडी, वन नेशन वन वोटर आईडी का कॉन्सेप्ट भी हम लोगों ने पहले लाया कि एक नेशन भाई कहीं भी हो वो वोट डाल सके। जैसे मान लीजिए कि आई एम फ्रॉम बिहार, तो बिहार से है, मेरा वोटर आईडी कार्ड वहीं का है, बट हम है दिल्ली में, तो दिल्ली में वोट डालने के लिए हम डाल नहीं सकते क्योंकि हम दिल्ली के वोटर आईडी कार्ड नहीं, मेरे पास वोटर आईडी कार्ड का है बिहार का, तो हमको वहां जाना पड़ेगा।
तो वन नेशन वन वोटर आईडी ये कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा डाइल्यूट करेगा और हम यही कहें तो हम यही वोट डाल सकेंगे। ठीक है, और हाउस सिग्निफिकेंट आर माइग्रेंट वर्कर्स, तो इंटरनल कॉन्स्टिट्यूट 13.9 CR और इंडिया का 1/3 इंडिया लेबर फोर्स बाहर ही रहता है, तो उससे एक प्रॉब्लम है जिसको सॉर्ट आउट किया जा सकता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। ये वापस से सेम चीज आ गई शायद, यस हाँ अब ठीक है। तो ये स्टार्टिंग में ही बताया कि ये ट्रैवल करते हैं, इकोनॉमिक लिवलीहुड और XYZ बहुत कारण होते हैं उसको ट्रैवल करने के लिए। तो दैट वाज द मेन इशू कि ये रिमोट EVM की बात की गई। व्हाट आर द मॉडल प्लेस इन द वोटर पोर्टेबिलिटी। अच्छा, ऐसे पहले इंडिया में बहुत बार हुआ है कि, और अभी होता भी है कि लोग बाहर हैं बट स्टिल दे कैन डू वोटिंग एंड ऑल, राइट। तो सर ये कैसे हो सकता है, कैसे करते हैं वोट? अभी तो ये कॉन्सेप्ट आपने बताया। एक कॉन्सेप्ट है ETBPS, याद रखना ETBPS फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसमिटेड पोस्टल बैलेट सिस्टम। ETPBS पे वो लोग वोट करते हैं जो एट द टाइम ऑफ वोटिंग उस जगह पे नहीं जा सकते, बट इसमें एक वर्ड यूज होता है जो पब्लिक सर्विस में है वो लोग। ETBPS में पब्लिक सर्विस से रिलेटेड जो भी लोग होते हैं वो वोटिंग करते हैं। पब्लिक सर्विस मतलब मिलिट्री पर्सनल्स हो गए जो आर्मी में है, मिलिट्री, वो कहां से आएंगे, वहां मान लो बॉर्डर पे हैं, बॉर्डर पर वोट करने आएंगे यहाँ पे नहीं, तो उनके लिए क्या किया जाता है, ETBPS का कॉन्सेप्ट लाया गया, इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसमिटेड पोस्टल बैलेट सिस्टम। और सबसे पहले यही काउंटिंग होती है, उसके बाद ये EVM काउंट होता है। तो ETPBS पब्लिक सर्विस से रिलेटेड हो गया, केवल मिलिट्री पर्सनल्स नहीं, जो मान लीजिए कि अगर कोई IFS में है, इंडियन फॉरेन सर्विसेज में, तो वो कैसे वोट करेगा, वो वहां से उसकी प्रॉक्सी लगाई जाएगी। जैसे कॉलेज में प्रॉक्सी लगाते हो ना मेरी, कि भाई तू चला जा, मेरी भी लगा दियो, तो सेम चीज यहां से लगता है। इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसमिटेड पोस्टल बैलेट सिस्टम के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, एक ओवरव्यू तो पता चल गया होगा। तो ETPBS की फुल फॉर्म ये है। मोटो क्या है, नो वोटर टू बी लेफ्ट बिहाइंड। ऑब्वियसली जब आप सभी को इंक्लूड करने लगते हो तो कोई भी वोटर पीछे नहीं छोड़ता। ये इसका वेबसाइट है, मन होगा तो घूम के चले आना। डेवलप्ड बाय इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया विद द हेल्प ऑफ CDAC। तो इसमें एक चीज नोट डाउन कर लो कि इसको बनाया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया प्लस CDAC, इन दोनों का एक साथ ला करके बनाया गया। उसके बाद फर्स्ट एनेबल्ड इन 2019। तो ये थोड़ा सा चीज था जो आप इसमें फिगर आउट कर सकते हो, देख सकते हो कि 2019 में ये बना। अबाउट ETPBS, तो ये सर्विस वोटर्स के लिए मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया कि सर्विस वोटर्स के लिए है। अब सिक्योर्ड सिस्टम के थ्रू होता है, 2 लेयर सिक्योरिटी है, OTP पिन और एक QR कोड जनरेट होता है, जिसके कारण वो सिक्योर्ड रहता है, कोई तीसरा या दूसरा आदमी उसमें गोलमाल नहीं कर सकता। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ETPBS हैज एम्पावर्ड इंश्योर्ड ऑल एलिजिबल वोटर्स, वो कर सकते जो अभी कहानी बताई थी वही चीज लिखी है। अच्छा, अब ये आर्टिकल पढ़ना, देखना कितना एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट मिलेगा तुम्हें। वहां पर केवल इलेक्ट्रॉनिक EVM की बात हो रही है, अब यहां पर इस चीज की भी बात हुई कि भाई सर्विस सेक्टर में कौन कौन सा, सर्विस वोटर कौन होते हैं। तो कोई भी पर्सन सेंट्रल फोर्सेज में है अंडर आर्म्स एक्ट एंड गवर्नमेंट ऑफिशियल्स डिप्लॉयड इन एम्बेसीज आउटसाइड द कंट्री आर क्लासिफाइड एज सर्विस वोटर्स एंड अ प्रोविजन फॉर द ऑनलाइन एनरोलमेंट। वो ऑनलाइन ही एनरोल करा सकते हैं और वोट भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। फार्मा फर्म फेसेस इंक्वायरी ओवर द किलर कप सिरप। भाई साहब ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है और एक मेडिकल इथिक्स के अगेंस्ट है ये बात है, मेडिकल क्या ह्यूमन इथिक्स के भी अगेंस्ट है। कि जैसे ड्रग्स होते हैं, ये दवाइयां जो होती हैं, दवाइयां किस बेसिस पे बिकती है, ट्रस्ट, कि हाँ अगर इंडिया से हम वो दवाई मंगवा रहे हैं, लेट सपोज आई एम अदर कंट्री और मैं दवाई मंगवा रहा हूँ किसी कंट्री से, तो मेरा ये प्राइमा फेसा ही होगा कि आई एम ट्रस्टिंग दैट कंपनी और आई एम ट्रस्टिंग दैट कंट्री। अब ऐसे ऐसे किलर कप्स बनाओगे तो कौन ट्रस्ट करेगा तुम पे भाई, हमारी मेडिसिन कोई नहीं लेना चाहेंगे। और इंडिया वन ऑफ द बिगेस्ट कॉन्ट्रीब्यूटर रहा जब कोविड वैक्सीन की बात आई थी, हम लोगों ने दिया था दूसरी कंट्रीज को, लेकिन अब जब बात आएगी तो थोड़ा सा एक ना ट्रस्ट इश्यूज क्रिएट होगा वहां पे, राइट। तो रिलेशनशिप हो या फिर इंटरनेशनल ऑर्डर हो, दोनों में ट्रस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बार ट्रस्ट इशू हो गया तो बस रिलेशन दोनों तरह से खराब हो सकता है, रिलेशनशिप भी और इंटरनेशनल रिलेशन भी। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। कंपनी कौन सी थी भाई साहब, उत्तर प्रदेश ड्रग कंट्रोल एंड सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड्स कंट्रोल। इन्होंने इन्वेस्टिगेट किया है मैरियन बायोटेक पे, कंपनी का नाम याद रखना मैरियन बायोटेक। ठीक है, आफ्टर उज्बेकिस्तान लिंक द डेथ ऑफ 18 चिल्ड्रेन, 18 बच्चों की मौत हुई है उज्बेकिस्तान में। और ड्रग बनाने वाली कंपनी कौन थी, मैरियन बायोटेक।
ठीक है, उस पे आएंगे, कंपनीज पे भी आएंगे, टेंशन नहीं लेना है। अभी एक छोटा सा बेबी स्टेप देख के देखो कि मैरियन बायोटेक और उज्बेकिस्तान 18 चिल्ड्रन डेथ, ठीक है। और ये थर्सडे की मीडिया रिपोर्ट्स ने कहा है कि रिप्रेजेंटेटिव ऑफ मैरियन बायोटेक आर सेइंग दैट द कंपनी हैड सीज्ड प्रोडक्शन ऑफ कफ सिरप पेंडिंग एन इन्वेस्टिगेशन। कंपनी ने रोक दिया है कफ सिरप का प्रोडक्शन। बॉस रोकना तो पड़ेगा ही, क्योंकि आपके कंपनी के अगेंस्ट केस है ये, है ना। और ये इंडिया में दूसरी बार हो रहा है अभी। एक तो ये मैरियन बायोटेक का केस था जो कफ सिरप वाला पॉइंट हुआ उज्बेकिस्तान में, इससे पहले गुयाना में भी हो चुका है, ठीक है, और वो दिल्ली बेस्ड कंपनी थी। रिलेटेड रेगुलेशंस क्या क्या है इंडिया में ड्रग कंट्रोल से, तो ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 एंड रूल्स ऑफ 1945 ये इंटरेस्ट करता है सेंट्रल और स्टेट रेगुलेटर्स को, ताकि आप ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स को रेगुलेट कर पाओ। सेकेंड चीज क्या है, ये गाइडलाइंस भी इशू करता है रिगार्डिंग द सिद्धा यूनानी आयुष जो मिनिस्ट्री होती है उसको रिगार्डिंग भी देखता है ये, और जीएमपी गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस को कंपाइल भी करता है। अच्छा, सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन जो इसमें देख रहा है वो कौन है, नेशनल रेगुलेटरी अथॉरिटी है। द ड्रग कॉस्मेटिक 1940 एंड 45 आर इंटरेस्टेड विद रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द सेम। अच्छा, अंडर ड्रग कॉस्मेटिक्स एक्ट CDSCO इज रिस्पॉन्सिबल फॉर अप्रूवल ऑफ ड्रग्स, कंडक्ट ऑफ क्लिनिकल, ये सभी कुछ यही करेगा, और ये ग्रांट लाइसेंसेस भी ग्रांट करता है। अच्छा, इस वाले जो कप सिरप में ना एक बात आ रही है, इसमें इथाइलिन ग्लाइकोल की वो है, इथाइलिन ग्लाइकोल नाम का एक सॉल्ट मिलता है, खाने वाला सॉल्ट ही, मेडिकल सॉल्ट है, तो इथाइलिन ग्लाइकोल की बात हो रही है। तो सर जब इथाइलिन ग्लाइकोल की बात होती है तो इथाइलिन ग्लाइकोल है क्या? द डिजीज चिल्ड्रन उज्बेकिस्तान हैड रिपोर्टेडली कंज्यूम्ड excessive amount of the cough syrup which is contained ethylene glycol, a substance that ought not to be present in it। एक ऐसा सब्सटेंस जो उसमें होना ही नहीं चाहिए था, वो सब्सटेंस है उसमें, इथाइलिन ग्लाइकोल। तो ये केमिकल नाम याद रखना, इज एन ऑर्गेनिक कंपाउंड दैट इज स्वीट। अच्छा, इसकी प्रॉपर्टीज भी देख लेते हैं, क्या पता एग्जामिनर का मन घूम गया तो पढ़ लेते हैं। स्वीट है टेस्ट में एंड ऑर्डरलेस है इन नेचर, मतलब स्मेल नहीं आती, ऑर्डर इसका नहीं है कुछ, लेकिन स्वीट टेस्ट में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इथाइलिन ग्लाइकोल इज क्लियर स्वीट एंड स्लाइटली विस्कस लिक्विड होता है, जो कि 198 डिग्री सेल्सियस। अब विस्कस देखो, इस तरह विस्कस लिक्विड रहेगा तभी आप कप सिरप में डालोगे, तब लोग पिएंगे। तो ये चीज होता है, कप सिरप वो विस्कस होता है, तो विस्कस बनाने के लिए मे भी डाला हो, आप अपना वो करने के लिए इनका वो कर रहे हो भाई साहब प्रॉब्लम, तो ये तो गलत बात है। और ये एंटी फ्रीजिंग फॉर्मुलेशंस में काम आता है। इट इज यूज्ड इन एंटी फ्रीजिंग फॉर ऑटोमोबाइल्स, हीट ट्रांसफर्स एजेंट इन लिक्विड कूल्ड कंप्यूटर्स एंड ऑटोमोबाइल्स प्रोसिक्यूटर्स टू पॉलीमर्स लाइक पॉलीथीन, टेट्रापोलाइथीन, ये सब है। बाकी याद रखो कि इसकी प्रॉपर्टीज, टेम्परेचर और क्या इसका मेन यूज है, दैट इज द एंटी फ्रीजिंग फॉर्मुलेशंस, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, लेवरेजिंग द टेक्नोलॉजी टू कॉम्बैट द साइबर फ्रॉड। और ये जो नीचे जो छिप रहा है ये दैट इज रिगार्डिंग द चंदा कोचर केस एंड ऑल दैट, जो कि वीडियो कॉन चंदा कोचर का केस हुआ है, तो दैट वाज आल्सो अ बैंक फ्रॉड बेसिकली, और लेकिन ये साइबर फ्रॉड है, ठीक है। ये जो चीज है चंदा कोचर वाली चीज, ये अभी आएगी न्यूज में, ये बहुत छोटा छोटा कुछ आया है, तो देखेंगे आगे कुछ डेवलपमेंट होता है इस पे। तो इट इज अ काइंड ऑफ बैंक फ्रॉड, ठीक है, और ये जो है साइबर फ्रॉड है। इस पूरे आर्टिकल में ना दो तरह की बात की गई है, वॉइस टेक्नोलॉजी, वीटेक, ठीक है, वीटेक की बात की गई है, वॉइस टेक्नोलॉजी, तो उसको देखेंगे कि क्या है। बैंक एंड साइबर फ्रॉड्स इन इंडिया आर द राइज, ये सब है आरबीआई के बारे में, तो इसको पढ़िएगा। और इसमें मेन चीज जो मेरा इंटेंशन था समझाना, वो दो चीज है, डीप फेक्स और वॉइस टेक। देखना दो चीज है, एक तो आपका डीप फेक्स और वॉइस टेक्नोलॉजी। डीप फेक्स क्या होता है, जैसे मान लो कि ये ए पर्सन है, ठीक है, उसका फेस है, अब इसके फेस के रिजेम्बलेंस में आप दूसरा फेस तैयार करते हो, और ऐसा हुआ है अभी फेसबुक वगैरह में। तो फेस रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी ज्यादा रिलायबल नहीं है, क्योंकि उसका एक तोड़ है, दैट इज द डीप फेक्स, ये ज्यादा रिलायबल है नहीं। और वॉइस टेक क्या होता है, वॉइस से कंट्रोल होता है। वॉइस तुम्हारी कोई इतनी आसानी से बना नहीं सकता, जो इंसान की आवाज है वो आवाज है, और फेस आसानी से रेप्लिकेट हो सकती है, हम इंप्रेशन आसानी से रेप्लिकेट हो सकती है, इट इज नॉट अ बिग डील, ठीक है।
तो ये चीज ध्यान रखना। अब ये आर्टिकल पढ़ना तो थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। तो दिस इज द सेम थिंग, वॉइस टेक्नोलॉजी। अच्छा, वॉइस टेक्नोलॉजी सबसे पहले यूज किया था 2019 में HSBC बैंक ने, और ये बहुत ज्यादा यूज में है अभी। तो नाम याद रखना कि मे भी इस तरह से पूछा जाए कि VIT इज इन न्यूज इज रिलेटेड विद व्हाट, या डीप फेक्स इज इन न्यूज इज रिलेटेड टू व्हाट। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। डिस्पाइट स्कफल अब्रॉड फ्लाइट्स ऑफ BCS। अच्छा, ये फ्लाइट का ही फुटेज है जिसमें वो लड़ाई वड़ाई हो रही थी उनकी। तो ये देखो बेसिकली क्या है कि जब एयरपोर्ट में फ्लाइट में जाते हो तो इस तरह की प्रॉब्लम, सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स अराइज होती हैं। ठीक है, जो लोगों को नहीं करना चाहिए, बट स्टिल दे आर ट्रीटिंग देम लाइक हेल। एंड जब ये सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स आती है तो DGCA सामने आता है, इंटरनेशनल कॉन्वेनेंट्स है इंडिया के बहुत कुछ, तो उनको देखेंगे। और अभी इंडिया में कुछ मतलब ऐसा डेवलपमेंट भी हुआ है कि जैसे पहले होता था कि जहाँ पे पैसेंजर बैठते हैं और उसके बाद एक छोटा सा गैप होता था, फिर पायलट का केबिन होता था। बट अब क्या कर दिया उन्होंने कि जो पायलट का केबिन और जो गैप होता है वहां पे एक अटेंडेंट खड़ी होती है, एक एयर होस्टेस खड़ी होती है, और वो पूरा मॉनिटर करती है, ताकि अगर मान लो कि पायलट को कुछ चाहिए और कोई एयर होस्टेस उनको वो देने गए तो कोई उस टाइम पर रश में जल्दी से दौड़ के अंदर ना आ जाए हाईजैकिंग के लिए। तो ये हाईजैकिंग से रिलेटेड इशू है, तो बड़ा इशू है, लोग इससे मजाक में ले रहे हैं इन द टेलीग्राम एंड ऑल, जो वो इंस्टाग्राम, बट इट इज अ वेरी बिग इशू रिगार्डिंग द सिक्योरिटी थ्रेट। ठीक है, ये पूरी न्यूज है कि 26 दिसंबर को ऐसा हुआ था टेक ऑफ करने के टाइम पे, तो ये आप देख लेना, इसमें मेरे एंड से बताने लायक कुछ नहीं है। बट हाँ, दैट द थिंग दैट आई वांट टू टेल इज द DGCA। DGCA का फुल फॉर्म है डायरेक्टरेट जनरल ऑफ सिविल एविएशन। ठीक है, इसके मिनिस्टर हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, हाल ही में बने हैं, और ये स्टैट्यूटरी बॉडी बना बाय 2020 एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट एक्ट 2020 के बाद ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी बन गया। DGCA इज अ स्टैट्यूटरी बॉडी अंडर एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट एक्ट 2020, और इसके मिनिस्टर है भी ज्योतिरादित्य सिंधिया। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। ब्यूरो ऑफ सिविल एविएशन सिक्योरिटी क्या है भाई? ये है BCAS, यही है BCAS, ब्यूरो ऑफ सिविल एविएशन इंडिया। ठीक है, या फिर इस तरीके से अगर लिखें BCAS, ब्यूरो ऑफ सिविल एविएशन सिक्योरिटी। 1978 में एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, हाईजैकिंग हुई थी, ब्यूरो ऑफ सिविल एविएशन बना था, वाज एस्टैब्लिश्ड एज अ डिपार्टमेंट ऑफ DGCA एज अ रिजल्ट ऑफ 1985 बॉम्बिंग ऑफ एयर इंडिया फ्लाइट 182 ऑन अप्रैल 1987। ठीक है, याद रहेगा ये बॉम्बिंग के बाद ये सब बनाया गया। BCAS एज एन इंडिपेंडेंट एजेंसी ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन। द डायरेक्टर जनरल BCAS इज द एप्रोप्रिएट अथॉरिटी फॉर इंप्लीमेंटेशन ऑफ एनेक्सर 17, और एनेक्सर 17 किसका? शिकागो कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन बोलता है सिक्योरिटी सेफगार्डिंग इंटरनेशनल सिविल एविएशन अगेंस्ट एक्ट्स ऑफ अनलॉफुल इंटरफेरेंस। किसी भी तरह का अनलॉफुल इंटरफेरेंस होता है तो उसके रिगार्डिंग सिक्योरिटी की बात करता है शिकागो कन्वेंशन, और इसी शिकागो कन्वेंशन को अप्लाई करने के लिए BCAS बनाया गया, एनेक्सर 17 को वो अप्लाई कर सकता है। ठीक है, तो यहां पर चीजें थोड़ा सा क्लियर हो रहा होगा, BCAS क्या है, DGCA क्लियर हो गया होगा। अब आते इंटरनेशनल कन्वेंशन कौन कौन से हैं भाई? तो देखो दो मेजर कन्वेंशन है, एक 1944 की कन्वेंशन है और एक है 1947 की कन्वेंशन। एक है इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, जो कि स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जो इन सब चीजों को देखती है, और उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? क्वार्टियर इंटरनेशनल ऑफ मॉन्ट्रियल क्यूबेक कनाडा में, और ये फॉर्म हुआ था 4 अप्रैल 1947 को। तो ये चीजें ध्यान में रखो क्योंकि छोटी छोटी चीजें मिस कर सकते हो। उसके बाद शिकागो कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल सिविल एविएशन, द कन्वेंशन ऑफ सिविल एविएशन आल्सो नोन एज द शिकागो कन्वेंशन, और ये शिकागो कन्वेंशन भी एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। ये साइन हुई थी 7 दिसंबर 1944, अप्रूव हुई थी 4 अप्रैल 1947। तो मतलब क्या समझे, जो इंटरनेशनल कन्वेंशन था वही शिकागो कन्वेंशन है, वो शिकागो में साइन हुआ, और जो शिकागो जो जगह थी वहां साइन हुआ इंटरनेशनल कन्वेंशन, जो कि फोर्स में आता है 4 अप्रैल 1947, वो भी फोर्स में आया था। दैट्स व्हाई आई हैव इंटेंटली डिड दिस टू थिंग्स, ताकि क्लैरिटी रहे माइंड में कि दोनों सेम है या अलग अलग है। एज ऑफ मार्च 2019 शिकागो कन्वेंशन में 193 पार्टीज थे, ये याद रखना 193 पार्टीज थे, लेकिन अब है 195। ये फिगर याद रखना 195, क्योंकि स्टार्टिंग में दो है जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया था, दैट इज लिechtenstein, और रेटिफिकेशन ऑफ स्विट्जरलैंड में रेटिफिकेशन हुआ, और कुक आइलैंड, ये दो याद रखना, ये बाद में ऐड हुए थे 2019 में। तो 195 टोटल मेंबर हैं इस
इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के। एक तो कुक आइलैंड हो गया और एक है लिechtenstein। ठीक है, चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या है हमारा। व्हाट नॉट टू बी मिस्ड में है चेंजिंग फीचर्स ऑफ मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन इन इंडिया। ये पॉलिटिकल पार्टीज और स्टेट से रिलेटेड एक बार पढ़ना। बाकी जितने भी मेजर टॉपिक्स थे उनको सब मैंने कवर कराया है। और एक टॉपिक और है, दैट इज द, दो टॉपिक है बेसिकली। एक तो है आपको महाराष्ट्र और कर्नाटका का वाटर डिस्प्यूट। ठीक है, और ये वाटर डिस्प्यूट मैंने करवाया हुआ है, तो एक बार जाके रिविजिट करिए। 2-3 दिन पहले का वीडियो है बेलागावी का, तो उसको कवर करिए। सेकेंड इज रिगार्डिंग द मांडोवी वाटर प्रोजेक्ट। इसको हम कल सेपरेटली डील करेंगे अच्छे से, और इसको मैंने कल इसलिए रखा है क्योंकि आज के टॉपिक्स को डाइजेस्ट करिए। एक बार खाना खाने से कुछ नहीं होता है, ये वाला जो पोर्शन है ना उसको डाइजेस्ट भी करवाना पड़ता है, तो उतना डाइजेस्ट करिए क्योंकि इसमें 2-3 एस्पेक्ट्स लगेंगे एक साथ, ज्योग्राफी, केस लॉज, आर्टिकल सब लगेंगे, तो उनको करिए। और महाराष्ट्र कर्नाटका भी है आपके पास, तो इसके साथ जा सकते हो आज बेलागावी का ये डिस्प्यूट क्लियर करिए, क्योंकि आगे कुछ डेवलपमेंट होगा तो वी विल ऐड इट ऑन, राइट। और मांडवी प्रोजेक्ट जो है ये पुराना है और इस पर कुछ ना कुछ एक्शन लिया गया है, तो इसको हम कल कवर कर लेंगे, उसका टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। आज ये फ्लाइट्स वाली चीज़ों को थोड़ा सीरियसली लीजिए। और पेले जो मतलब ब्राज़ील के फुटबॉलर थे, उनकी डेथ हो गई है, तो उसको भी कल कवर करेंगे हम स्पोर्ट्स वाले सेक्शन में। एंड रेस्ट देखते हैं क्वेश्चंस आज के क्या क्या क्वेश्चन है भाई। आज के क्वेश्चंस आंसर करिएगा, आप लोग आंसर बहुत कम करते हैं। इन विच ईयर डिड आवर नेबर नेपाल ट्रांजिशन बिगिन फ्रॉम अ मोनार्क टू रिपब्लिक। देखो मैंने कहा था ना कि प्रचंडा का जो डेवलपमेंट हुआ है अभी नेपाल में, देयर आर हाई चांसेस कि इंडिया और नेपाल के रिलेशंस डिस्कस होंगे, तो आने वाले 4-5 दिन के अंदर आई विल डिस्कस द इंडिया नेपाल रिलेशनशिप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सेकंड है NESTS स्टैंड्स फॉर इंडियन कॉन्टेक्स्ट, तो बता देना। इन विच नेबरिंग कंट्री टू इंडिया इनॉग्रेटेड इट्स फर्स्ट एवर मेट्रो रेल लाइन इन वेडनेसडे इट्स कैपिटल, बताना भाई। लास्ट वीक द यूनियन गवर्नमेंट टेबल्ड जन विश्वास बिल, ये सबसे आसान क्वेश्चन है। ऑब्जेक्टिव बता दो बिल का क्या है, ये देखने से ही समझ में आ रहा है कि क्या आंसर है, तो इनके आंसर्स करिए। एंड इफ यू हैव एनी डाउट जस्ट मेंशन द कमेंट सेक्शन और टेलीग्राम चैनल, और मेल मी, व्हाट्सएप मी, ऑन टेलीग्राम मी, एनीथिंग व्हाट यू वांट जस्ट डू इट, क्योंकि क्वेरी सॉल्व होनी चाहिए, जन विश्वास की बात है ना, राइट। तो थैंक यू, दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड।